मिर्जापुर जनपद से बड़ी खबर। हलिया ब्लॉक क्षेत्र के बीते रात दिन लगातार बारिश होने के कारण नदियां उफान पर हैं। कई गांवों का संपर्क भी टूट गया है। अधवा बांध के 6 गेट को एक फीट खोला गया है। देवरी के रास्ते बंद हो गए हैं तो वहीं गुरगी गांव में टकीहा का नदी रास्ता बंद हो गया है। पुल के ऊपर से पानी चल रहा है। क्षेत्र के आसपास रहने वाले लोगों को अधिक सावधान रहने की आवश्यकता है।